हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन। तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया गया द फर्स्ट हार्ट साउंड लव अकर इन विच फेज ऑफ कार्डियक साइकिल। तो हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं। फर्स्ट वन इज गिवन एज आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन, सेकंड दिया गया एट्रियल डायस्टोल, थर्ड दिया गया वेंट्रिकुलर सिस्टोल एंड फोर्थ दिया गया वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो चलिए देखते हैं इन चारों में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा आएगा। बट बिफोर गेटिंग टू द आंसर, लेट्स टॉक अबाउट द की कॉन्सेप्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, जो कि है अबाउट द हार्ट साउंड्स। सो हार्ट साउंड्स होते क्या हैं एंड कब प्रोड्यूस होते हैं, पहले उसके बारे में हम समझ लेते हैं। ओके, सो हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस्ड बाय, हाउ दे आर प्रोड्यूस्ड बाय ब्लड फ्लोइंग, बाय द ब्लड फ्लो थ्रू द चैम्बर्स। ओके, जब ब्लड क्या करता है, थ्रू चैम्बर फ्लो करेगा, चैम्बर्स, एंड ड्यूरिंग दिस प्रोसेस ऑफ ब्लड फ्लोइंग जो वाल्व्स होते हैं वो ओपन एंड क्लोज होते हैं, राइट। So during this closing and opening of valve हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा, राइट। एंड बिकॉज ऑफ दिस ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ वाल्व्स जो साउंड प्रोड्यूस होगा उसको बोलते हैं हार्ट साउंड। तो मोस्टली दो टाइप के साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं। ओके, टू टाइप्स ऑफ साउंड प्रोड्यूस होते हैं। एंड व्हाट आर द साउंड्स, एक तो आ जाएगा हमारा फर्स्ट वन इज लव and another one is dove. So these are the two sounds that is basically produced during the blood flow. Okay, so जो first heart का sound होता है that is love। अगर love के बारे में हम बात करें, so ये कब हमें देखने को मिलता है, this occurs due to the closure of tricuspid and bicuspid valves. Okay, tri and bicuspid वाल्व्स जब क्लोज होते हैं, ड्यूरिंग दैट जो साउंड प्रोड्यूस होगा वो होता है लव। एंड दिस इज द फर्स्ट हार्ट साउंड। ओके, फर्स्ट साउंड जो कि प्रोड्यूस होगा, दिस इज द फर्स्ट साउंड दैट इज प्रोड्यूस्ड। एंड ये कौन से फेज में होता है, दिस अकर्स ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ओके, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम पे ये जो साउंड है दैट इज द लव विच इज द फर्स्ट साउंड प्रोड्यूस। सो ये जो साउंड प्रोड्यूस होता है इट इज बेसिकली लाउडर। ओके, लाउड होता है, दिस इज लाउडर एंड लास्ट्स लॉन्गर। ओके, लास्ट्स लॉन्गर एज कंपेयर टू द सेकेंड साउंड दैट इज प्रोड्यूस्ड बाय हार्ट। अब बात करते हैं सेकेंड साउंड कौन सा प्रोड्यूस होता है उसके बारे में। सो द सेकेंड साउंड प्रोड्यूस्ड इज डव। ओके, ये होता है सेकेंड साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द हार्ट। एंड ये कब प्रोड्यूस होता है अगर उसकी बात करें, देन फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो साउंड है इट इज क्वाइट स्लो व्हेन विल बी कंपेयरिंग विथ लव। ओके, स्लो मतलब ये थोड़ा धीरे प्रोड्यूस होता है, ये इतना लाउड नहीं होता। एंड अब बात करते हैं ये कब प्रोड्यूस होगा। सो डव इज बेसिकली प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द क्लोजर ऑफ, इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द क्लोजर ऑफ सेमील्यूनर वाल्व्स। ओके, जब सेमील्यूनर वाल्व्स क्लोज होते हैं उस टाइम पे प्रोड्यूस होगा डव साउंड। ओके, एंड इस सेमील्यूनर वाल्व्स कब क्लोज होंगे, इट अकर्स ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर डायस्टोल के टाइम पे होता है, राइट, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। सो ये आ गया हमारा दो साउंड जो प्रोड्यूस होते हैं बाय हार्ट। हमें क्वेश्चन में पूछा गया था द फर्स्ट हार्ट साउंड दैट इज लव अकर इन विच फेज ऑफ कार्डियक साइकिल, जैसे कि हमने डिस्कस किया ये प्रोड्यूस होता है ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो ऑप्शन सी आ जाएगा करेक्ट, बाकी जो तीन ऑप्शन यहाँ पे रॉन्ग हो गए। तो द करेक्ट आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज ऑप्शन सी विच इज गिवन एज वेंट्रिकुलर सिस्टोल। आई होप यू अंडरस्टूड इट वेल। थैंक यू।